भाई लोग सब्सक्राइब किया क्या चैनल को? अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या किया है? घंटी दबाओ, ऑल सिलेक्ट करो और मेक श्योर यू रिसीव ऑल द नोटिफिकेशंस। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ। एंजॉय। What's up everyone? Welcome to another episode of Tube for You. My name is Arpit और आज के एपिसोड होने वाला है अनबॉक्सिंग एपिसोड। मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ द बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 10,000 रुपीज। बिकॉज आज की तारीख में इतना मार्केट में कंपटीशन हो चुका है, एवरीवन इज लाइक एक ऐसा कौन सा बजट स्मार्टफोन है जिसके अंदर हमें हर वो सुविधा मिलती है जो कि थोड़े से हायर टॉप मॉडल्स या टीयर 2 टीयर 3 मॉडल्स के अंदर मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं। आई डोंट नो व्हाई आई एम डूइंग दिस, बट ये टेक्निकल गुरुजी की लाइन थी। बट एनीवेज देखते हैं क्या है एग्जैक्टली ये फोन। आज का फोन अनबॉक्सिंग होने वाला है नोकिया 4.2। जैसे कि मैंने कहा शुरू करते हैं। अनबॉक्सिंग के लिए चाहिए आपको एक बॉक्स। तो ये आ गया है बॉक्स मेरे पास, अभी अभी फ्रेश गर्मा गर्म अमेजोन से डिलीवरी हुई है। और ये है वो बॉक्स जिसके अंदर ये सामान आया है। और अनबॉक्सिंग करने के लिए आपको चाहिए छुरी, जो लोगों के पास अलग अलग तरीके की होती है, बट आई यूज टू दिस इज द बेस्ट दैट कैन हैपन। सो चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस ऑफ द नोकिया 4.2। दोस्तों ये है बॉक्स जो भी पार्सल आया है, इसको हम ओपन करते हैं। ओके, बड़ा स्लिम सा बॉक्स लग रहा है मुझे। ये इसका बिल जो आया है साथ में, और जो भी अलग से पर्चियां हैं इसको साइड में करते हैं, थोड़ा सा फोकस करते हैं। ओके, और ये है बॉक्स। सो नोकिया 4.2। ओके, बॉक्स देखने में बड़ा ही अच्छा है, स्लिम सा बॉक्स है, स्लीक सा बॉक्स है। साइड में लिखा है नोकिया 4.2 और यहाँ पे लिखा है प्योर एंड्रॉयड अप टू डेट सिक्योर ऑलवेज विद नोकिया। सो ये एक चीज़ है, प्योर एंड्रॉयड है, इसमें कोई स्किन नहीं है। और जैसे कि बॉक्स पे यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं मेड इन इंडिया है, सो दिस इज मेड इन इंडिया फ़ोन। और पीछे की तरफ पे इट्स गॉट एंड्रॉयड 9 पाई। लेट मी जस्ट शो यू अ ग्लिम्स ऑन द वीडियो। थोड़ा इस पर और फोकस कर लेते हैं। सो इट्स गॉट एंड्रॉयड पाई 9, 5.71 इंच का इसका डिस्प्ले है, फुल एचडी, 13 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल डुअल रेयर कैमरा, 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, 3000 मिली एम्प पावर की बैटरी है इसकी, डेडिकेटेड गूगल असिस्टेंट बटन है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, 2.5D curved glass design. I don't know what it is. Qualcomm Snapdragon 439 मोबाइल प्लेटफॉर्म एंड Qualcomm Snapdragon Google Assistant, और ये सब नोकिया कम्युनिटी का स्नैपशॉट। सो दिस इज़ द फ़ोन, हाउ इट लुक्स। और बाहर से तो बॉक्स बहुत अच्छा है, एंड्रॉयड 1 की ब्रांडिंग की हुई है यहाँ पे। एंड ओवरऑल देखा जाए तो इट्स अ वेरी गुड डिज़ाइन, आई कैन से। टेंस सब कुछ दिए हुए हैं। और इसकी प्राइसिंग तकरीबन एमआरपी अगर बात करें तो 12,500 के आसपास इसकी एमआरपी है। लेकिन अमेजोन पे आपको ये चीज़ अराउंड 7,000 के आसपास मिल जाती है डिस्काउंट में। सो ये तो हुई बॉक्स की बात। चलो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि एग्जैक्टली बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है। तो इसको चाकू से थोड़ा सा से स्लाइस करते हैं यहाँ पे। ओके, सो सील ओपन हो चुकी है। विल जस्ट, अच्छा डायरेक्ट स्लाइडर बॉक्स है, सो इस तरीके से स्लाइड हो जाता है। बॉक्स इज़ एम्प्टी, नथिंग इनसाइड। और तो साइड में करते हैं। ये है हमारा फ़ोन, क्या बात है, पैकेजिंग तो बहुत अच्छी है। इसको फ़िलहाल के लिए साइड में रख देते हैं और मेरे आईफोन को इधर साइड में बाहर निकाल देते हैं, क्योंकि अभी इसकी फ़ोन की बारी आ चुकी है। कंपैरेटिवली देखा जाए तो दोनों का साइज़ ऑलमोस्ट सिमिलर है। और या दैट्स हाउ इट इज़ बेसिकली। सो ठीक है, चलो इसको साइड में करते हैं हम लोग और ये रखते हैं फ़ोन को यहाँ पे। बॉक्स के कंटेंट्स में अगर देखें तो आपको यहाँ पे सिम रिमूवल टूल मिलता है बॉक्स के अंदर ही। ये कुछ इसका पेपर वर्क है, इस तरीके से इसको साइड में कर लेते हैं। और ये आ गया सिम रिमूवल टूल, जिसके अंदर से आप यूज़ करके इसको सिम कार्ड को निकाल सकते हैं। दैट्स अ प्रिटी बेसिक यूज़। और बॉक्स के अंदर देखें तो
एसेंशियल चीज़ें हैं। ये एक आपको माइक्रो यूएसबी चार्जर वायर मिलती है साथ में, नॉट यूएसबी सी, दिस इज़ अ स्टैंडर्ड माइक्रो, जो माइक्रो आती है केबल। लेट मी जस्ट, ये देखिए आप, इट्स अ स्टैंडर्ड केबल, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। इसको साइड में कर लेते हैं। ये साथ में आपको वॉल अडाप्टर मिलता है, ऑब्वियसली इंडियन मेक है तो इंडियन के हिसाब से आएगा आपका, ज़्यादा कुछ है नहीं, जस्ट द नोकिया लोगो रिटर्न। और इसकी कैपेसिटी अगर हम देखें तो इज़ अ स्टैंडर्ड 5 वॉट चार्जर, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। और ये आते हैं नोकिया के ब्रांडेड, आपको ईयरफोन्स मिलते हैं। इन ईयर स्टाइल नहीं है, पुराने स्टाइल के हैं, जो आपको टिप्स नहीं होती प्रोवाइडेड, जस्ट कान में डालना है और करना है। तो जो बेसिक हेडफोन, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो ये तो हो गया बॉक्स खाली, बॉक्स को साइड में रखते हैं। ये आ गया हमारा फ़ोन हाथ में, और फ़ोन अच्छे से पूरा रैप्ड है। पीछे डुअल कैमराज आपको दिखाई देंगे, नोकिया का लोगो है, एंड्रॉयड 1 यहाँ पे मेंशन्ड है। और लेट्स रिमूव द प्लास्टिक। आवाज़ सुनिए। सो ये है फ़ोन, दिस इज़ द फ़ोन। नोकिया की ब्रांडिंग है यहाँ पे। फ़ोन बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ लग रहा है मुझे, प्रीमियम फिनिश आ रही है फ़ोन पे। और इस तरफ पे हमें जो गूगल असिस्टेंट बटन है जो कहा गया था वो दिखाई देगा। ये बाकी सिम रिमूवल स्लॉट है, यहाँ पे आपका सिम आता है। इस तरफ पे देखें तो मेरे ख्याल से ये है आपका पावर बटन। मैं अभी ऑन करूँगा तो मुझे पता चलेगा, या पावर बटन ये हो सकता है, दिस कैन बी द पावर बटन। और ये हो सकता है आपका गूगल असिस्टेंट बटन। ये वॉल्यूम रॉकर है अप एंड डाउन के लिए। ऊपर की तरफ पे हेडफोन जैक मिल रहा है आपको, जो ऑब्वियसली हेडफोन साथ में मिल रहे हैं तो आपको हेडफोन जैक भी आ रहा है। ये ऊपर एक माइक्रोफोन है, नीचे भी एक माइक्रोफोन है, और ये आपका जहाँ पे आप अपनी केबल लगाएंगे माइक्रो यूएसबी, दिस आर द लाउड स्पीकर्स। सो पीछे ये फिंगरप्रिंट रीडर है, काफ़ी कन्वीनियंट लोकेशन में दिखाई दे रहा है। ग्लास बैक है तो इट्स गोना बी फिंगरप्रिंट ही। अभी अभी फ़ोन निकाला है और ऑलरेडी फिंगरप्रिंट्स आने शुरू हो गए हैं। फ्रंट भी वैसा ही है। ये रहा इसका 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा। सो ये है बेसिकली फ़ोन नोकिया का। और अभी हम इसको शुरू करके देखते हैं। लॉन्ग प्रेस एंड शुरू हुआ, नहीं हुआ। तो मेरे ख्याल से ये है इसका गूगल असिस्टेंट बटन, ये हो सकता है पावर बटन। चलो शुरू करके देखते हैं। बिल्कुल सही, फ़ोन वाइब्रेट हुआ है। और जैसे कि आप देख रहे हैं एंड्रॉयड 1। मैं इसकी ज़रा ब्राइटनेस सही कर लूँ ताकि आपको दिखाई दे। ओके, क्या बात है, नोकिया, सेम पुराना साउंड, बिल्कुल वैसा। तो चलिए फ़ोन को शुरू करते हैं, सेटअप करते हैं, लेट्स गो करते हैं और कनेक्ट टू मोबाइल नेटवर्क। मैं ये सब सेटअप करता हूँ। दिस इज़ द फर्स्ट इंप्रेशन एंड द अनबॉक्सिंग ऑफ द फ़ोन। फ़ोन बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। सेटअप करके आपसे मिलता हूँ। सो फ़ोन हो चुका है सेटअप, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है फ़ोन। फर्स्ट इंप्रेशन आर वेरी गुड, अच्छा डिसेंट फ़ोन है। ग्लास बैक है, फिंगरप्रिंट बहुत क्विक है। अगर मैं यहाँ से बंद करूँ इसको फ़ोन को तो मैंने खाली पीछे फिंगर टैप करनी है मुझे, ये रही फिंगर, और फ़ोन शुरू भी हो चुका है। सो सी, सो क्विक। सो और क्या चाहिए आपको, मतलब कहने का है कि 7,000 रुपये के अंदर ये फ़ोन आ रहा है आपको। नोकिया की बिल्ड क्वालिटी मिल रही है, डुअल कैमरा मिल रहा है। अभी तक इसका कुछ टेस्ट नहीं किया है मैंने, बट लुक्स के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही प्रीमियम डिज़ाइन लग रहा है मुझे। और इस प्राइस पे मुझे नहीं लगता कि दूसरे फ़ोन इसको बीट कर सकते हैं। सो दिस वॉज द शॉर्ट अनबॉक्सिंग ऑफ द नोकिया 4.2। आई होप आपको अच्छा लगा। मैंने फ़ोन कहाँ से लिया, कितने का लिया, वो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप जाके चेक कीजिए। और अगर आपको पसंद आता है तो बिल्कुल खरीदिए, क्योंकि मुझे तो ये पसंद आया है। सो विद दैट सेड, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं आपसे अगले किसी वीडियो में, ऐसे ही अनबॉक्सिंग में या किसी टेक रिव्यू में या व्लॉगिंग के अंदर। और अगर रिएक्शन हुआ तो रिएक्शन भी देंगे। सो विद दैट सेड,
This is Arpit Handa signing off with this episode. I'll see you soon with the next one. और अपना ख्याल रखिए and always remember, I love you all. Take care. Bye bye.